वेलकम टू बैक बॉयज माय यूट्यूब चैनल। अभी हम मछली जो ये लोग मार रहे हैं इसको दिखाने के लिए आए हैं और किसी का घर में पानी घुस गया, इसको हम दिखाने के लिए जाने वाले हैं। अभी दोस्तों आप मेरा चैनल में नया तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कमेंट कर दीजिए। ओके आ जाइए दोस्तों, उठाओ उठाओ उसको, उठाओ एक बार, उठाओ उठाओ उठाओ। ओह वाह কি মাছ পাইছে? আয়ু পাগলা কি মাছ পাইছে? মাওয়া চিকরি গোরাই শিং। আয়ু গোরাই শিং, আয়ু মাছটা পাইছে। और आगे जाने वाले दोस्तों पूरा पंकज पानी। यो यो 1 2 3 वाओ देखो यार, किसी का नसीब में है मछली, किसी का नसीब में नहीं मिला। वाओ कितना आदमी बोट, वाओ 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 ये राम बुक्का बुक्का पानी पानी। ओए मास बेस बोना के करा मास पाइछो? ये बॉल पाइछो ना नहीं? बॉल नहीं। सारे तरफ जाले जाल पानी में बिछा के रखा हुआ है। ये पिटिक्री, बाप रे भालू मास पाइछे तो दालेर पैसा तो बस बोनास का। এই যে ফিটিক্রি, আউ শেষ রে। ये लोग सब डाली का रुपया बसा कर मछली फ्राई करके खाएगा। सब मछली का झोल खाने वाला ही, इसलिए आया है यहाँ पे बिल में। इसमें नदी का पानी घुसा, पगला पानी। देखो यार, देखो तो मछली को उठाओ भैया, थोड़ा मोना का उठाओ तो थोड़ा। ताज़ा मछली यार, ये सबसे ज़्यादा मिला है ना। तुम्हारा ज़्यादा गिर होगा ना मछली? किसका ज़्यादा है मछली आप लोग का भी इसमें? देखो यार ओनला भाई इधर है। अरे उठाओ, अरे जाल उठाओ, अरे उठाओ भैया, क्या काहे को चिंता करता है? ले देखो यार मावाई पिटिक्री गुराई। आयु फागला की मास पाइसे? हे फुटिक्री ये तो कासा तोड़ गया। देखो पूरा पानी बहते जा रहा। ओहो ये पूरा रास्ता टूट गया, देखो पानी पूरा जा रही। ओए उठाओ उठाओ भैया ओनला। जय फिटिक्री की मागुर। वाह কি মাছ পাইছে? मौसम थोड़ा खाला खाला है यार। देखो गांजेमा की मास पाइसे देखी दे ना मनाडा लै गेছে का কত হইল? आधा केजी बेसा किनी खाइब ना बेचबो? কত কি মাছ আছিল পোয়া? কত? 50। এই কালকা লাগবো রে आधा केजी মান। এই বাইরে তো ভালো মাছ পাইছি, কি বেচবা? হ্যাঁ ওই কালকা খাম। ওই কোন দিকে বান পানি বেশি হয়েছে? কোন দিকে গড়ে পানি ঢুকছে? তোরা দিকে ঢুকছে নাকি? এই বৃষ্টির পানি ঢুকছে নাকি? পরে অন পানি আছে না নাই? কমে গেছে। ये बड़ो बड़ो मछली में रहे इधर देखो दोस्तों, बाप रे उठाओ वो फूटी ऐसे फूटी। उठाओ उठाओ, जाल पकड़ो लो बाबी पकड़ो। ये बड़ो बड़ो माछ पाइছে,
बाप रे, ये अच्छा अच्छा मछली यार, वो बाप रे, देखो यार ये मछली मछली वो पूरा कॉस्टली महंगे वाला मछली, या भाग गया ये कावई कावई आयले इतना छोटा छोटा क्या करेगा? खाएगा ये लोग यार, ये तो बोटिया मछली, बोटिया हाय ये मगरमच्छ व्हाट हल्ला हम हनी अच्छा मछली मिला यार, देखो अच्छा मांस मिला। रो आमी उड़ेबो हो पानी लेके मत जाओ। जय बजरंग बले। पैसे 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 ये मेरा नसीब में एक तो आया है मछली, देखो देखो ये मछली बहुत छोटा है, तेरा नसीब खराब है। नसीब अच्छा ही यार, तुमने एक को मिला है ना, काम ही आएगा ना भाभी जी। Can tell now call me later. हो anh mua hộp bột lại लो हाथ में रोने लगा यार, रहने के लिए जगह ही नहीं, देखो बच्चा देखो यार घर तोड़ गया, पूरा घर में घुस गया पानी। ये घर को तोड़ दिया पानी। पूरा गांव में नदी का पानी पानी। Flood in Assam. Now I'm going. ओए बाइक लेके आओ, बाइक चला सकेगा, चलो इधर इधर है, लेफ्ट साइड आ जाओ।